सेंस से नहीं कर रहा है, सर्किट खराब है इसका। सैमसंग टॉप फ्लोर मोबाइल टेक्नोलॉजी 6.2 kg। पावर दबाया, स्पिन दबाया, स्टार्ट किया। कस्टमर कंप्लेंट है, पानी नहीं जा रहा है। ये देख सकते हैं पानी है। ये है ड्रेन मोटर, पानी नहीं जा रहा है। कुछ नहीं, वीडियो कर रहा हूँ मैं, वीडियो बना रहा हूँ। क्या प्रॉब्लम क्या आपके मशीन में? अब इसको हम डायरेक्ट चेक करेंगे। इसको भी हम डायरेक्ट चेक करेंगे। दोनों को जंपर मेन सप्लाई लिए ये है इनलेट वाल, ब्लू इनलेट वाले, ब्लैक आपका ड्रेन मोटर है। 1 मिनट 5 मिनट। ये है मोटर, काउंटी क्लॉक। ये कनेक्टर मोटर का है, एक कनेक्टर आपका ये, इसको हम स्पिन करेंगे। स्पिन करने जा रहे हैं। इस तरह से हम चेक कर सकते हैं स्पिन। सारे पीसीबी अगर ख़राब है तो हम सारे पार्ट्स को चेक कर सकते हैं विदाउट पीसीबी के। हमने सब कुछ चेक किया, इनलेट वाल, ड्रेन मोटर सब कुछ होते हैं, पीसीबी ख़राब है इसका। ये है इसका सर्किट बोर्ड।